अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं मोहम्मद हमज़ामान आप लोगों को अपने एक ब्रांड न्यू व्लॉग में खुशामदीद कहता हूँ। उम्मीद है कि आप सब खैर ऑफिस से होंगे, जहाँ होंगे खुश होंगे। जैसा कि कल हमारी बात हुई थी, पहले ब्लॉग में इंट्रोडक्शन दिया था और मैंने कल कहा था कि कल से हमारे एडवेंचर व्लॉग स्टार्ट होंगे। तो आज मेरा एडवेंचर व्लॉग के तौर पर पहला व्लॉग है और मैंने आप लोगों को कहा था इस व्लॉग में हम एक जगह पे जाएंगे, जिस जगह का मैंने आप लोगों को बताया था। तो मैं आप लोगों को वो जगह दिखा देता हूँ। वो देखें ऊपर, वो जो सा मैंने अभी जूम किया है इसके पीछे है, इस पहाड़ के पीछे है। मैं अभी हूँ इधर इधर हूँ। अब मैंने इधर से जाना है, ये रूट सारा है इधर से नीचे से जाकर ऊपर उधर जाना है। तो अभी हम चलते हैं। अभी मौसम भी थोड़ा बारिश वाला हो गया, तो हमें और मज़ा आएगा। हम ऊपर से खुबानी भी लेके आएंगे। और हाँ, ये अच्छी सरप्राइज़ था कि पंजाब साइड पे खुबानी अभी ख़त्म हो गई है, बिल्कुल नहीं मिलती। जुलाई के लास्ट लास्ट में ख़त्म, अभी यहाँ खुबानी अभी पक रही है। तो इंशाल्लाह ऊपर जाके हम खुबानी भी खाएंगे, आप लोगों को ऊपर का मौसम भी दिखाएंगे, ऊपर की जगह भी दिखाएंगे कैसी है। ठीक है, तो अब चलते हैं हम आगे अपने रूट पे। फाइनली गाइस, मैं इधर पहुंच गया हूँ। 10 मिनट का सफ़र करने के बाद मैं अभी इधर निकला हूँ। हाइकिंग की है 10 मिनट की। मैं आपको दिखाता हूँ मैं किधर से आया हूँ अभी। आप देख रहे हैं सामने, वो मैं इधर खड़ा था इस जगह पे। ठीक है, मैं अभी इधर से ये सारा रास्ता क्रॉस करके इधर आया हूँ। ये देख लें, ये सारा रास्ता है। ये इधर से व्यू है वो ऊपर, ये जूम किया मैंने जो था। ये हमारा घर है ऊपर और ये बाकी है। अभी मौसम आप देख ही सकते हैं जिस हिसाब से है। तो अभी हम साथ साथ आगे चलते हैं और साथ साथ रास्ते में मैं आपको बताता चलता हूँ। फाइनली मैंने ये स्टैंड लिया अपने साथ ताकि मैं हाइकिंग के लिए वो लगा सकूँ। रास्ता आप देख सकते हैं कितना मुश्किल है। ऊपर बंदा यहाँ से स्लिप हो जाए सीधे नीचे, वहाँ गिर जाएगा। ऊपर से अभी पत्थर गिरने का भी खतरा है, क्योंकि मौसम ख़राब हो गया, अभी बारिश का मौसम हो गया है। तो अभी हम आगे जा रहे हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं। ये लैंड स्लाइडिंग की वजह से इधर बारिश से ज़्यादा भी दीवारें गिर गई हैं सारी, बारिशों की वजह से रोड का हशर ख़राब हो गया है। तो अब ये दोबारा सही होंगी इंशाल्लाह, तो फिर देखेंगे। अभी मुझे बिल्कुल क्योंकि आती नहीं हूँ, काफ़ी टाइम बाद मैं जा रहा हूँ। सांस चढ़ने की खतरा है, सांस चढ़ रहा है। दूसरा बड़ी बात, बुरी बात, मैं पानी लेके नहीं आया नीचे से, जो मुझे लेके आना चाहिए था। अब ऊपर पानी मिलता नहीं मिलता कुछ पता नहीं है। तो गाइस फाइनली आई हैव रीच्ड। मैं रोड तक पहुंच गया हूँ, जैसे कि आप मेरे पीछे का मंजर देख सकते हैं। तो अब हम आगे चलते हैं। तो आगे साथ साथ रोड में जो सी जगह दिखाने वाली होंगी मैं आपको दिखाऊंगा, फिर रोड पे जाके आपको इंशाल्लाह मुलाकात होगी। फाइनली गाइस, मैं इधर एक ऐसी जगह पर पहुँचा जहाँ से आप गुदई वैली का पूरा व्यू देख सकते हैं। बड़ी मज़े की जगह है, जहाँ से आप सारा गाँव देख सकते हैं। मेरा हमारे घर से लेके सारा पूरा गाँव। तो अभी मैं आप लोगों को जगह दिखाता हूँ कौन सी जगह पर। मैं एक पत्थर के ऊपर हूँ, ये देखें आप, ये है गुदई वैली हमारा गाँव। ये सारा गाँव है हमारा। यहाँ थोड़े थोड़े घर हैं, फिर वो उधर आगे हमारे घर है, मेरा घर है ये इधर। और जिस रोड से मैं आया हूँ वो रोड ये है। इस ट्रैक से मैं आया हूँ अभी हाइकिंग पे। ये रोड आपको दिखाई दे रहा है सही, लेकिन इससे जगह जगह पे पत्थर गिरे हुए हैं, रोड ख़राब हुआ हुआ है। गिरने पत्थर गिरने का खतरा भी होता है। अभी मैं जिस पत्थर पे खड़ा हूँ वो देख लें आप। और अभी हमने जाना है इधर से आगे रोड पे, इधर से आगे समझिए आप जन्नत में जाएंगे। बहुत ही खूबसूरत जगह है। आप गए गुदई वैली का एक छुपा हुआ हीरा कह सकते हैं इसको। इसकी सरजमीन भी बड़ी प्यारी है, इसमें पत्थरों पे दरख्त निकले हुए हैं। ये देखें, पत्थर के जो से होते नहीं है थोड़े थोड़े, उसमें दरख्त है। इसी जिस पत्थर के ऊपर खड़ा हूँ मैं दिखा सकूँ, तो इस पर भी देख लें आप। ये देखें, पत्थर पे दरख्त निकले हुए। इसकी मिट्टी इतनी इतनी अच्छी है। तो आप ये देख सकते हैं। मैं अभी इधर आया हुआ हूँ। तो अब हम आगे चलते हैं गाइज, आगे जाके मैं आपको दिखाता हूँ और जगह। फाइनली गाइज, मैं एक ऐसी जगह पहुँच चुका हूँ। अब आधा घंटे का मैंने वो किया, क्या कहते हैं उसको, हाइकिंग की। आधा घंटे की हाइकिंग करने के बाद मैं इधर पहुँचा हूँ। तो इधर से मैंने कोशिश की है इस जगह पर पहुँचूँ, मैं आपको सारा इलाका दिखा सकूँ इधर का। तकरीबन कवर करने की कोशिश करूँगा, क्योंकि वीडियो लंबी हो जाएगी, फिर आगे मज़ा नहीं आएगा। तो मैं आपको इधर से ही कवर करूँगा सारा इलाका। ये आप देख सकते हैं, ये है वो जो आपको मट्टी का घर नज़र नहीं आ रहा, वहाँ से मैं आप देख सकते हैं। तो वो आगे
उधर से मैं निकला था, अभी उस साइड से मैं आया हूँ। तो ये जंगल सारा क्रॉस किया, ये जंगल असल में है खुबानी की तरफ का है, ज़्यादातर खुबानी की तरफ से, फिर उसके अलावा जंगली शहतूत है, और फिर थोड़ा और दूसरे तरफ से मोहम्मद जंगली तरफ से। फिर मैं इधर से होते हुए ये दूसरे बच्ची के घर नज़र आ रहा है, जैसे मैं नीचे उतरा क्योंकि इधर से आने का तो पॉसिबल नहीं था, घास हो सकता है इधर से, हालांकि रास्ता होता नहीं आते रास्ते इधर से था। इधर आके फिर मैं ये घास, बहुत बड़ी घास है इधर, मुझे आधा आधा इन्होंने, मेरे तकरीबन आधा आधा जिस्म की हिस्से तक आ रही थी ये सारी घास। मैं फिर इधर से होकर इधर ऊपर आया हूँ, ये पत्थर के ऊपर मैं खड़ा हूँ, यहाँ से मैं कोशिश करूँगा आपको सारा इलाका दिखा सकूँ। ये आप देख सकते हैं, व्यू दे चेक करें भाई साहब, चारों तरफ पहाड़ है, हिमालय की पहाड़ियाँ आपको चारों तरफ ऊंचे ऊंचे पहाड़ नज़र आएंगे आपको, आप देख सकते हैं। तो अब मैं कोशिश करूँगा इस साइड को दिखाऊँ, ये जो सामने है ये आपको टावर नज़र आ रहा है, एसकॉम का 4G टावर है, उस साइड से मैं आपको व्यू दिखा सकूँ। फिर उसके बाद हम जाएंगे इस साइड पे, फिर जैसे आपको आगे दरख्त नज़र आ रहे हैं उस साइड पे, फिर हम आप नीचे हम अपनी ज़मीनों में जाएंगे, जहाँ हमारी ज़मीनें हैं वहाँ से मैं आपको खुबानी भी दिखाऊँगा पकी हुई है, और ज़मीनें भी दिखाऊँगा, और उधर नीचे से फिर हम हमारा ट्रिप खत्म हो जाएगा, ठीक हो गया गाइज़। तो मैं इधर से आपको व्यू दिखाने की कोशिश करूँगा, दूसरी साइड पे मैं आया हूँ, जैसे आप मेरे पीछे का मंदिर देख सकते हैं, मैं इधर पीछे से ऊपर से आया था, ठीक है। तो मैं अभी आपको वापस सामने का दिखाता हूँ, यहाँ से आपको टावर आप फुल देख सकते हैं, ये एसकॉम 4G का टावर लगा हुआ है, और इस साइड को नर्सरी कहते हैं, हमारे नर्सरी है या वो नीचे वहाँ नर्सरी बनाई है, लेकिन उस पर अभी दरख्त वगैरह मेरे ख्याल में पानी की किल्लत की वजह से, जो इस साइड पे ना ये आप नज़र आ रहा है, अब एक साइड सारी ग्रीन है, इस साइड पे आपको नज़र आ रहा होगा सारा बन जाएगा। तो इसका ये है कि इधर पानी नहीं है, ये जिस साइड पे पानी आप देख सकते हैं वहाँ जूम कर मैं आपको जूम करके दिखा सकूँ अगर, तो ये देखें सारा ग्रीन है, ठीक है। इधर की किधर पानी है ये आप देख लें, आप इधर से आप अच्छे से देख सकेंगे इस साइड के जंगल साइड। तो ये आप देखें, मैं थोड़ी ब्राइटनेस कम करता हूँ आपको नज़र आए फिर। तो हम अब मोबाइल के साथ चलते हैं थोड़ा आगे, इसी तरह मैं आपको बंजर व्यू भी दिखाता हूँ इस साइड का, कि ये पानी क्यों नहीं है, इस पर क्या वजह है, मैं आप लोगों को दिखाता हूँ। चलें, तो ये मैंने भाई स्टैंड से अपना वो बनाया हुआ, देखने आप, इसको मैं हाथ पे लेके चल रहा हूँ क्योंकि रास्ता यहाँ ख़तरनाक है, तो एक टिक या किसी होने की ज़रूरत है जिसके सहारे लेके आप चढ़ सकें इधर ऊपर, ठीक है। तो आप ये जैसे कि देख सकते हैं, ये इधर पानी के है लेकिन कम कलील पानी आता है इस साइड पे, क्योंकि ज़मीन इधर ज़्यादातर सरकारी तौर पर ये टावर बन गया है, जिसकी वजह से इतना वो होता नहीं है। तो अब आप इस साइड पे देख सकते हैं, ऊपर आपको वो छोटी सी टैंकी नज़र आ रही होगी, अभी हम वहीं चलते हैं, फिर बताते हैं पानी क्यों नहीं है इस साइड पे। तो फाइनली गाइस ये वहाँ नीचे से, यहाँ से देखा पाइप के निशान है, जैसे जा रहा है नीचे से आ रही पाइप, तो ये यहाँ एक मोटर लगी है, क्योंकि पानी आप लोगों को वैसे भी पता है कि नीचे जगह से ऊंचाई की तरफ जाता नहीं है जब तक मोटर ना हो। तो यहाँ बिजली का थोड़ा इशू है, तब तक लाने में अभी इंशाल्लाह इस पर गर्मियों तक आ जाएगा, तो फिर पानी आएगा यहाँ, ये भी आपको हरा भरा नजर आ जाएगा सर। मैं आपको अपने सामने वाली जगह दिखाता हूँ, वो बड़ी खूबसूरत जगह है, आप देखे सही। मैं टैंकी पे के ऊपर निकलता हूँ, यहाँ पे ये गंदम है, गंदम अभी पका नहीं है, वो नीचे जो सा आपको नज़र आ रहा है वो भी गंदम ही है सारा, वो भी सारा गंदम ही है उस साइड पे, तो आप देख सकते हैं। गाइस अभी मैं जहाँ पे खड़ा हूँ वहाँ मैं आप लोगों को एक जगह चीज़ दिखाने के लिए रुका हूँ। ये हमारे जगह कदीम पुराना एक स्टाइल था, जब हमारे लोग इधर इस जगह पे सर्दियों में रहा करते थे, गर्मियों में भी वो रहते थे, यहाँ पे उनके घर होते, ये मिट्टी के घर उस वक्त घर होते थे, यहाँ पे लोग अपने माल मवेशी लेके सर्दियों में आते थे इधर उनके लिए। तो ये है टैंकी है, ये इंसानी हाथ से बनाई हुई है ये अभी तो कट कट कुट के छोटी हो गई है, क्योंकि अभी तक इस तरह ये आप देख रहे हैं ढलान है ये सारी, ठीक है। तो यहाँ सर्दियों में यहाँ 2-2 3-3 4-4 5-5 फुट भी बर्फबारी होती थी ना इस जगह पे,
तो ये टंकी बनाई गई थी, ये सारी ये जो इलाका ना, ये सारा इलाका ये टंकी बनाया गया था, ठीक है। तो इधर बर्फ़ ऊपर से पिघल पिघल के यहाँ आती थी, तो यहाँ पानी पड़ता था, फिर लोग माल मवेशियों के लिए पानी इधर से लेके जाते थे और घर में इस्तेमाल के लिए भी होता था। अब तो बेचारी ये ख़त्म हो गई है, क्योंकि इधर अब कोई रहता नहीं है। ये पुराने रिवाज थे इधर के। ये आप देख सकते हैं, ये ढलान है, यहाँ से सारा पानी यहाँ आता था। तो अब हम नीचे चलते हैं, साथ साथ मैं आप लोगों को दिखाता जाऊँ कि घास किस तरह की यहाँ अभी बड़ी हुई है, रास्ता किस तरह का है। तो ये स्टैंड उसके लिए काफ़ी है, चलते हैं हम। ये देखें आप खुबानी, मैं आपको दिखाऊँ, ये देखें आप खुबानी यहाँ लगी हुई है। तो अभी यहाँ पकी है, तो अब हम अपने नीचे ज़मीनों पे जाते हैं, जाके उधर से इंशाल्लाह खुबानी खाते हैं, ठीक है। रास्ते आप देख सकते हैं किस तरह के ख़तरनाक रास्ते हैं। यहाँ से बड़ी आराम से नीचे उतरना पड़ता है, वरना यहाँ बंदा गिर जाए, चोट लग सकती है। घास का आप देख सकते हैं स्टाइल किस तरह का है, बहुत बड़ी घास हो गई है यहाँ पर गुजरना। ये देखो खुबानी सारी गिर गई हुई है, ये दरख्त से किसी ने उतारी नहीं है, ये जिसके भी दरख्त है। आप देख सकते हैं, आप मंजर घास आप देख सकते हैं फुल बड़ी हो गई है। अब यहाँ पे लोग जो से घर हैं छोटे छोटे, यहाँ पे लोग गर्मियों में अभी भी जब घास काटनी हो या फसल की कटाई हो रही हो या आलू निकाल रहे हो ज़मीन से, तब लोग आके यहाँ बस दिन के टाइम के लिए आते थे, वरना पहले लोग रात को भी रहते थे। ओए मैं गिर गया देखो, मैं कहा यार देख के नहीं चलोगे, गिर जाओगे। मैं बाल बाल बचा यहाँ घास पे स्लिप हो गया पाँव, ये देखिए इस जगह पे। इसलिए इस तरह के इलाकों में आपको थोड़ा ध्यान से चलना पड़ता है, वरना आप गिर भी सकते हैं और आपके चोट भी लग सकती है। मैं तो बच गया इस बार, कोई और भी आए तो इधर थोड़ा देख के आए, ठीक है। अभी यहाँ पे देख ले घास काट ली गई है सारी, इस साइड की जिसकी भी थी ये जगह। ये हमारा, ये नीचे जो सबको मट्टी का घर नज़र आ रहा है, ये हमारा है। अभी हम वहीं चलते हैं। फाइनली गाइस करीब करीब पहुंच गए हम। अभी यहाँ पे थोड़ा ध्यान से चलना पड़ेगा, मुझे लगता है मेरा पाँव स्लिप ना हो जाए। एक तो जूते भी इस तरह के हैं मेरे, चलो शुक्र है स्लिप नहीं हुआ। तो अब देखते हैं हमारे ज़मीनों में जो दरख्त है उस पर कोई खुबानी लोगों ने छोड़ी है या वो लोग लेके चले गए। स्लिपी बिस्मिल्लाह। तो ये मकई है हमारे घर के सामने, जैसे ये घर के सामने थोड़ी सी लगी हुई है। मैं अभी ये सीढ़ियों से ऊपर चढ़ रहा हूँ और आप लोगों को दिखाता हूँ आपका मंजर। ये अभी बंद है, मैं चाबी भी लेके नहीं आया, नीचे से बंद है, देख रहे हैं आप। तो अभी हम ऊपर चलते हैं। बिस्मिल्लाह। तो फाइनली गाइस मैं ऊपर आ गया हूँ। यहाँ से आप मंजर देख सकते हैं। मैं आपको अपनी ज़मीनें दिखाता हूँ। ये दरख्त के साथ जो ज़मीन है, ये वाली मैं जूम कर सकूँ आपको, ये सारा इलाका हमारा है। ये गोल पे जो से सारी ज़मीन है इधर है। तो यहाँ पे 2 3 4 5 6 खुबानी के दरख्त हैं, अंदर से देखते हैं जिस पे हम वो खाते हैं। तो हम नीचे अब दरख्तों की तरफ चलते हैं, फिर वीडियो ज़्यादा लंबी हो रही है, फिर हम चलते हैं। गैस मैं अभी यहाँ पे नीचे अपने दरख्त पे आया था एक खुबानी के, ये बड़ा मीठा दरख्त है, तो इसकी खुबानी भी बड़ी अच्छी होती है। आप इसके मनाज़िर देख सकते हैं इस पर, सिर्फ ये देखिए इधर ऊपर यहाँ पे अगर आपको नज़र आ रहे हैं तो 2 3 उन्होंने खुबानियाँ हैं, बाकी सारी खुबानी है ही नहीं। ये देखें मुझे ये मिली अभी सिर्फ 2 खुबानियाँ, ये इससे लगी थी जो सामने, इधर से मैंने उतारी हैं 2 खुबानियाँ सिर्फ। बाकी खुबानियाँ पता नहीं, ये मीठी बड़ी है दरख्त, इसकी खुबानी भी बड़ी मीठी है और दरख्त भी बहुत अच्छा है। तो लोग आ गए, इन्होंने सारी घास का भी सत्यानाश कर दिया। ये देखिए ये सारा इलाका ख़राब कर दिया। गाइस मैं अभी नीचे इधर आ गया हूँ। खुबानी तो हमारे दरख्तों में से मिली नहीं, अब किसी और दरख्त से जुगाड़ लगाना पड़ेगा उस साइड से पीछे। उधर भी हमारी थोड़ी बहुत ज़मीन है, उधर दरख्त हैं एक दो उधर पीछे। बाकी मैं आपको ज़मीन दिखाता हूँ अपनी, ये हमारी ज़मीनें जिनकी, ये हम उधर आए, ये हमारे ही हैं माशाल्लाह से। आलू है उस साइड पे, ये गंदम है, ऊपर भी गंदम है, ऊपर भी गंदम है, वो ऊपर गंदम है, इधर से ऊपर 3 है, 1 2 3, इन तीनों की भी गंदम है। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ आगे ये बाकी ज़मीनें हैं। उस साइड पे जाने का मेरा मन तो है, लेकिन हम किसी और व्लॉग में उस साइड भी जाएंगे इंशाल्लाह। कल हम उस साइड का करेंगे क्योंकि व्लॉग ज़्यादा लंबा हो गया। तो अब हम इस साइड पे जाते हैं, थोड़ा सा
अगर चेक करते अगर है तो ठीक है, नहीं तो हम चलते हैं वापस, क्योंकि मौसम बर्फ बारिश वाला हो गया, आपको नज़र आ रहा है जैसे। मैं आप लोगों को एक चीज़ दिखानी थी गाइस, ये देखें, ये रास्ते में ये जो उनकी जगह ये चीज़ है, ये ज़मीनों को ख़राब कर देती है। ये बहुत गंदी चीज़ है, कपड़े पे लग जाए ना ये उतरती नहीं है और बड़ी चुभती हैं, इनसे ज़रा बच के चलना पड़ेगा। ये देखें, बच बच के। तो बस यही दिखाना था आपको। ये बड़ी, इनको हर साल यहाँ जलाया जाता है, ये जिसकी जगह भी है वो लोग ये जलाते हैं फिर निकलते हैं, क्योंकि इनके बीज ये ऊपर जो से ये बीज है ये पक्के गिर जाते हैं तो फिर दोबारा उग जाते हैं। गाय जैसे मेरे पीछे देख सकते हैं, ये दरख्त हमारा ही था, इसमें भी कोई खुबानी नहीं है, ये भी उससे भी काट दिए। मैं इस साइड पे हूँ, मुझे मिली नहीं है खुबानी, यार क्या करें। कल इंशाल्लाह निकलते हैं उस साइड पे, तो मैं आपको बताऊँगा कि फिर इंशाल्लाह उधर से कैसे कैसे कोई मिलती है अगर खुबानी वगैरह, तो आप मंदिर देख लें। ये भी हमारी ही है ये गंदम, और ये निचली ये ज़मीन भी हमारी ही है, वो साइड पे इस साइड पे भी। बाकी तो आज का व्लॉग इतना ही था। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं। और अगले व्लॉग तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।